आप सब तो एक मगरमच्छ के जबड़े की ताकत के बारे में जानते ही होंगे और ये भी जानते होंगे कि अगर कोई जीव मगरमच्छ के मुंह में चली गई तो उस चीज का वापस सही सलामत आना लगभग नामुमकिन होता है। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि एक इजिप्टियन प्लोवर बर्ड नाम का एक पक्षी है जो कि मगरमच्छ के मुंह में घुसकर मगरमच्छ के दांतों में फंसा खाने को खाता है। और हैरान करने वाली बात यह है कि मगरमच्छ भी उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक्चुअली में ये ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि इससे मगरमच्छ की दांतों की सफाई भी हो जाती है और इन पक्षियों को खाना भी मिल जाता है। मतलब कि दोनों को फायदा है। ये फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। हैव अ नाइस डे। थैंक यू।